फिर बच्चों आज की जो स्टोरी है कहानी बहुत ही मजेदार है वो है गुलाब की शहजादी शहजादी के बड़े बड़े खूबसूरत बाल थे वो गुलाब के फूलों को बहुत पसंद करती थी लिहाजा हर कोई उसे गुलाब की शहजादी कहता था बहुत अच्छे पहले की बात है एक शानदार महल में खूबसूरत शहजादी रहती थी शहजादी के बड़े बड़े खूबसूरत थे वो गुलाब के फूलों को बहुत पसंद करती थी लिहाजा हर कोई उसे गुलाब की शहजादी कहता था हर रोज शाम के वक्त शहजादी बालकोनी में जाकर ताली बजाती। ताली की आवाज पर गाने वाली एक सुनहरी चिड़िया आकर उसके कंधों पर बैठ जाती जब चिड़िया प्यारी सी आवाज में गाना शुरू करती तो शहजादी भी उसके साथ गाने लगती रहा उनकी खूबसूरत आवाज पर सुबह तक सुकून की नींद सोते। ये सिलसिला यूं ही चलता रहा एक दिन किसी चिड़ैल को शहजादी के खूबसूरत बालों के बारे में पता चल गया न जाने क्या सोचकर उसने फैसला किया कि वो शहजादी के बालों को काला कर देगी चुड़ैल ने अपनी जादुई छड़ी से इस्तेमाल करते हुए एक मंत्र पढ़ा और शहजादी के बाल सुर्ख से काले हो गए अगले रोज जब शहजादी रोज की तरह बालकोनी में गई और चिड़िया के साथ खूबसूरत आवाज में गाना शुरू किया मगर इस बार लोग जागते रहे शहजादी का मालूम हुआ तो वो बहुत परेशान हुई उसने चिड़िया से पूछा इसे क्या करना चाहिए चिड़िया की बिताई हुई तरकीब पर अमल करते हुए उसने गुलाब की पत्तियों को पानी में डाला और थोड़ी देर बाद उस फूल इस पानी से अपने बाल धोए तो उसके बाल पहले की तरह सुर्ख और खूबसूरत हो गए और उसकी तरह जब जब वो शहजादी चिड़िया के साथ गाना गाती तो राया मीठी नींद सो जाती चिड़िया को इसकी खबर हुई तो उसे बहुत गुस्सा आया चुड़ैल को जब इसकी खबर हुई तो उसको बहुत गुस्सा आया उसने फिर वही मंत्र पढ़ा लेकिन इस बार चुड़ैल ने हर तरफ से गुलाब के फूल तोड़ लिए थे ताकि शहजादी अपने पहले जैसे सुरख न कर सके यूं ही शहजादी के बाल फिर से काले हो गए और इसी रात राया की नींद फिर से उड़ गई शहजादी बोलोकनी में खड़े होकर रोने लगी कि अब उसके बाल पहले जैसे कभी नहीं हो सकते यूं उसके आंसुओं का कतरा नीचे जाकर फर्श पर गिरा और एक नौजवान जो वहां से गुजर रहा था उस खूबसूरत शहजादी को बालकोनी में रोता देख कर रोक गया उसके पास एक संदूक था जिसमें उसने सुर्ख रंग का एक बाल निकाला और उसके आंसू के कतरे पर रखा जो शहजादी की आंखों से गिरा था देखते ही देखते वो सुर्ख रंग का बाल गुलाब के फूल में बदल गया शहजादी देखकर बहुत हैरान हुई उसने जल्दी से इस गुलाब के फूल को पानी में डालकर उससे अपने बाल दोए और यूं इस चिड़ेल का जादुई असर खत्म हो गया शहजादी के बाल पहले की तरह सुर्ख हो गए और हर तरफ गुलाब के फूल खिल गए बादशाह ने नौजवान से जब पूछा कि उसके पास ये बाल कहाँ से आया तो उसने बताया कि शहजादी से बचपन में मैं उसकी बहुत दोस्ती थी हमने दो, हमने दोस्ती को कायम रखने के लिए एक दूसरे के बाल तोड़कर अपने पास संभाल कर रखे थे फिर मैं सफर पर चला गया था कई वर्षों बाद अब वापस आया हूं तो पता चला कि शहजादी के साथ चुड़ैल ने यह काम किया है तो ये सुनकर मैं यहाँ आया और शहजादी के पहले सुनहरी जैसे बाल ले आया ये सुनकर बादशाह खुश हुआ और उसने शहजादी और उस नौजवान दोनों की शादी कर दी तो प्यारे दो प्यारे बच्चों, गुराब की शहजादी की कहानी कैसे लगी बहुत अच्छी अल्लाह हाफिज